आज मैं अपने खेत पर आया हूँ। इधर देख सकते हो ट्रैक्टर से जोत रहे हैं खेत को। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट और शेयर कर देना। चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब करना। हेलो काय हो दंडिकता बा काय करू पाच खूप गोटू काय हो काय बनवायचं जसं